मासूम जानलेवा कफ सिरप का शिकार हो गए उनके परिवार में दर्द और आंसुओं का सैलाब आया है। परिवार के लोगों का रो रो कर बुरा हाल है। जिन लोगों ने अपने जिगर के टुकड़ों को खोया है उनकी तकलीफ को शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। ओ दादी दादी बोल रहा था, सब बोलता था वो। अच्छा, जब बुखार हुआ और जब यूरिन रुक गई यानी पेशाब रुक गई तो उसके बाद आपको क्या यहाँ पे लोकल कोई डॉक्टर नहीं था कि जिसको आप दिखा पाए? नहीं, कोई डॉक्टर नहीं थे यहाँ पर, वहीं ले जाते से फरासी ले जाते। अच्छा, आप क्या चाहते हैं? आप सरकार से क्या चाह रहे हैं? आप चाह रहे हो, मेरे बच्चे तो मिल नहीं पा रहे, तो अब कुछ तो भी जितने पैसा लगे उतने तो लेना पड़ेंगे ना। कितने पैसे खर्च होते हैं आपके? ये जो चेहरे पे आप गम देख रहे हैं, बच्चे के जाने का गम है, कबीर के जाने का गम है। और सबसे बड़ी चिंता यह है कि कबीर के इलाज के लिए लाखों रुपए परिवारजनों ने खर्च कर दिए, लेकिन ना कबीर बचा और फाइनेंशियली तरीके से और भी दिक्कतें खड़ी हो चुकी है। चिंता मत करिए, सरकार ने कहा है 4 लाख रुपए दिए जाएंगे, आप लोग को आर्थिक मदद की जाएगी। सब्र से आपको रहना पड़ेगा थोड़ा सा आपको। लेकिन क्या चाह रहे हैं इसके अलावा? होगा वो मेरा बच्चा तो मिल नहीं पा रहा है साहब, आप क्या करेंगे? मेरा इतना सुंदर लड़का था, मेरा नाती खत्म हो गया, आप क्या करेंगे? क्या बुलाती थी आप? क्या नाम लेके बुलाती थी आप कबीर को? कबीर कर को आकर देती थी। कबीर बुलाती? हाँ। अच्छा, आप ये चाहती हैं कि जो कंपनी थी उसके ऊपर कोई कार्रवाई, बड़ी कार्रवाई हो? मेरे को तो समझता नहीं है, मैं लिखी पढ़ी तो आई नहीं है। देखिए, गड़बड़ी जो हुई है कंपनी की तरफ से हुई, जो कफ सिरप वाले थे, अब एक बड़ी कार्रवाई चाह रहे हैं उसके ऊपर। हाँ, कंपनी के ऊपर सख्त कार्रवाई चाहिए और दूसरा डॉक्टर के ऊपर भी कार्रवाई चाहिए। जो बिना वजह चेक इन की वजह से मासूमों बच्चों की जान गई है, उनके ऊपर भी कार्रवाई चाहिए। चौथा डायलिसिस जब किए तो वो नॉर्मल नहीं रहा बच्चा, उसके हाथ में सब शिथिल हो गए और आंखें भी उसने एकदम सफ़ेद आंखें कर लिया, तो उसकी आंखों पर पट्टी रख दी गई थी। फिर हम लोगों ने उसका ट्रीटमेंट और देखे, फिर वो एकदम शिथिल हो गया। शिथिल अवस्था में जब डॉक्टर से नहीं वो हुआ तो फिर हमने डॉक्टर मेडिकल में उसको रेफ़र किया। मेडिकल में रेफ़र करने के बाद वो 24 घंटे वहाँ पर रहा। इसके बाद उसने अपनी सांसें छोड़ दी। डॉक्टर ने हमको अंधेरे में रखी। डॉक्टर की ना जाने कौन सी दवाई के कारण हमारे बच्चे को पेट में तकलीफ हुई और उसके बाद उसकी किडनी ने काम करना बंद कर दिया। 9 तारीख को उसको उल्टी दस्त हुआ, उसको उन्होंने जो दवाई दिया था उसको खिलाए थे। उल्टी दस्त हुआ, उसके बाद हम दोबारा ले गए, उन्होंने उसको चेकअप करके कहा इसकी किडनी फूल। सडनली 7 तारीख को घर में मतलब गणेश जी बैठे थे, 6-7 तारीख को तो खेल रही थी, बकायदा हवन खेली कूदी सब। इस दिन बुखार तो उस दिन भी खेल रही। 12 से 1 बजे तक की मेरी बच्ची ठीक थी। 12-1 के बाद उन्होंने कुछ टॉनिक दिए, बोले इसको सर्दी भी है, कफ वगैरह है और इसको बोले टॉनिक देना पड़ेगा। उन्होंने चिट्ठी में लिख के दिए वो टॉनिक। मैंने नीचे से जाके लेके आया, ले आके वो टॉनिक उन्हीं को दे दिया वापस। बच्ची को जैसे ही टॉनिक पिलाया मैंने। जहाँ भक्ति है हर शब्द में, कथाओं में छुपे हैं दिव्य रहस्य और ज्योतिष देता है जीवन को दिशा। धर्म से जुड़ी हर बातों को जानने के लिए हमारे चैनल स्तुति को सब्सक्राइब करें। चैनल पर जाने के लिए इस लिंक पर क्लिक करें।